हेलो दोस्तों, वेलकम बैक। ये है ड्यू थेफ्ट वॉर्स पार्ट 3। तो अभी मैं ऑफलाइन इसको लूट रहा था। अरे भाई, इसको भी उखाड़ सकते हैं। इसको उखाड़ने पे भी इसके अंदर तीन बग्स। वो तो भाग गया। अब इसको लूट लेते। ओ, पुलिस में आ गया। लूट लेते। अरे अंदर चले जा, ये मेरा ही खाना है, किसी का चुरा कर नहीं जा रहा हूँ। वो एक बंदा इधर। ओ, इसके पास पैसा था। पैसे उड़ाओ, मेरे सर के बाल बनो, हरे हरे नोट। और आज मेरे को एक नई जगह पता पड़ी। आपको मैं चीट बता दूं एक। ये कोई चीट नहीं है, काम नहीं कर रहा था। एंड था कैसा था। इससे हम है ना, देखो इतने छोटे हो जाते हैं। ये टी शर्ट मेरे साइज की जितनी है और मैं लटकी हुई है। अरे मैं तो इसे उठा सकता। मैं हल्क हूँ, हल्क जो हल्का फुल्का है। हल्का फुल्का हल्क। वाह वाह, क्या नाम है। वेंडिंग मशीन। मेरे को अंदर की सारी चॉकलेट दे दे। ये वेंडिंग मशीन काम करती है। वो मैंने एक गन खरीद ली थी, बहुत सस्ती गन आती है भाई, 150। ये भी खरीदी थी, इसकी गोलियां सारी खत्म। ये लो। अरे भाई यार, मेरे को कुछ दिया भी नहीं, पैसे लूट लिए। गोलियां वेस्ट नहीं करना इसके जैसे। तो डीएक्टिवेट करने के लिए भी यही है। अरे मेरा चिकन, आज डिनर में क्या खाऊंगा। अरे यार, मेरा डिनर क्या क्या है। श्रिम्प है, ई का है, आइसक्रीम, हड्डी नाम की हड्डी जैसी है। चलो आज मटन ही अच्छा। इस मटन में तो बहुत पावर है, यानी मेरे को भी पावर देगा बहुत। और क्या पकाने के लिए ये चाहिए होगा। ओए, सारा सामान गिर गया। यहाँ पर ये सब रख देते हैं। एक कपकेक है, आज कपकेक भी मिलेगा। वाह, डोनट्स, ओ माय फेवरेट ट्रीट। आइसक्रीम मिल जाए तो मजा आ जाए। वैसे भी अभी समर जी चल रही है। क्या ये मेरी फेवरेट डिश मिल गई। कुकी, इट्स अ माइनक्राफ्ट कुकी। ये माइनक्राफ्ट कुकी से कम नहीं है वैसे। अरे हाथ में जा। चलो अब सब सामान ट्रॉली के अंदर रखना है। अरे यार, फेंक दी मेरी कुकी कुकी कुकी। पॉपकॉर्न, आज मूवी देखेंगे। मैंने कैसेट वैसे भी ढूंढ ली, मूवी चल रही होगी। पेस्ट्री, कोल्ड ड्रिंक्स नहीं, मैं नहीं पीता कोल्ड ड्रिंक। नो भी नहीं, लेकिन नॉनवेज तो खाता हूँ। पेस्ट्री तो डालनी है। और अब स्पेशल कुकी तो घूम गई। तो स्नैक्स से तो वो नहीं भर सकते पेट, क्या करें। अबे डरा दिया। और अभी मेरे पास बहुत अच्छी गन्स आ जाए तब ज़ॉम्बी
इसको आज ही मारे के बाद में? चलो आज ही मारेंगे। सारा सामान अभी इसके अंदर रख दूं, वरना आज फिर से भूखा सोना पड़ेगा। कल भी भूखा ही सोया था। नहीं, अगर उधर होता तो उसके सर में गरम गरम पैन। मूवी चलाएंगे आज हम। अरे पॉपकॉर्न गिर जाएगा। आई थिंक सो। डरा रहे हैं यार, ये चीटिंग है। गिरना नहीं, गिरना नहीं, गिरना नहीं, सारा सामान टपक जाएगा। कप केक इधर नहीं, डोनट के पास। ऊपर उछला, नीचे गया। और कोई चीज खराब होती है, उन्हें पकाने के लिए पैन भी तो रखे। ओ, पैन रख गया, पैन गिर गया। अरे फ्रूट भी लेना चाहिए। एप्पल अ डे कीप्स द डॉक्टर अवे। 1 केजी एप्पल ले लेता हूँ, बहुत दिनों तक खाना नहीं पड़ेगा। अरे इधर है अपना चिकन। आज तो चिकन मटन दोनों की पार्टी करूंगा। नीचे आना। एप्पल अ डे कीप्स द मम्मी अवे। नहीं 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 नहीं, थैंक गॉड नहीं टपका। अबे यार, पहले तो इसमें ब्रेक। इसको वहीं ठोक दो। वो ट्रॉली चला सकते हैं वाइसिटी जैसे। वाइसिटी में तो गेम है, कुछ भी गंदा गंदा। मतलब अच्छा गेम है, लेकिन मेरे लिए सही नहीं। चिकन इधर आ जाओ, बुड्ढी अम्मा सा। लगता है आज मटन, वैसे भी आज मेरा मटन खाने का ही मन है। पहले खाना खाएंगे घर जाकर, तो घर जाके मूवी देखेंगे और चले घर। अरे टॉम्बी में तो अभी जाएंगे भाई, मैप को भी उठ सकता है। चलो मैं जब तक जाता हूँ, जब तक कट कर देते हैं। अरे कट कर, कट। अबे तो मैं घर पहुंच गया। चलो आज मूवी देखेंगे। ओए ओए ओए, अरे इधर कैसेट, मुझे तो पता ही नहीं था यहाँ पर कैसेट मिलती है। मेरे को अच्छी नहीं लगी है। जब क्या हो रहा है, आज मेरी किस्मत ही खराब है जो बची हुई है। चलो कॉपी निकाल लेते हैं। आपको पता है ये जो इंसर्ट कैसेट है ना, ये कॉपिंग मशीन है। देखो, एक तो अंदर गई, एक अंदर ही है। कहाँ गई? चौधरी है। ठीक है, मल्टीप्लाई कर देते हैं। ये टैक्सी, अच्छा चीट है। लगता है आज ये चीट की मूवी देखनी पड़ेगी। बोर हो गया, जब तक थोड़ा गेम ही खेल ले। ठीक है, तो अभी मैं गेम खेल रहा हूँ। अब यार ये मेरी विचेस बहुत दिमाग खाती है। अभी इसको मैं एक जगह, मेरे साथ क्या हो रहा है? नो कैसेट, नो कैसेट। चॉकलेट तो मिल जाएगी। अंकल हैलोवीन है, चॉकलेट चॉकलेट चॉकलेट। चलो खाना मिल गया, ये मैं अपने घर ले जाता हूँ। वैसे भी ये अबेंडेंड हाउस। चलना
अबे पगले क्या कर भाग गया। क्या अच्छा खासा खाना था, बेकार कर दिया। इधर मेरे को पट्टी नहीं आ रही है कोई। चलो आज तो मैंने ये रहा। हर रोज मैं फल ही खाता हूँ। टेस्टी नहीं है। हट हट बे। क्या बोला? स्टूपिड बोलता है। कहाँ गया? अरे जा जा भाग जा। इधर भी टैक्सी चल रहा है। वो लगता है ये भी मूवी देख रहे होंगे। मजाक कर रहा हूँ। ये वाला मेरे को अपने घर ले जाना चाहिए। वैसे मेरा घर है किस डायरेक्शन में? ये चलो उधर से तो दूर ही जाओ। उस बटन से इतनी बार उड़ चुका है। काम डाउन। ज़्यादा गुस्सा करना अच्छी बात नहीं है। क्या? ओए यही है। अरे भाई क्या सही चीज है। चलो अब से मेरी कैसे ध्यान है। तो सुबह हो गई है। और हाँ मैं बता दूं, तो डेट का छोड़ो। कौन सी डेट थी? पढ़ में तुम्हें याद है? लो मैं जरा सी तो याद होगी। आई विल बोल्ट यू। ओ याद आया। ड्यूड बोल्ट ये डीएक्टिवेट हो गई। एक्टिवेट करने से ओए आज मैं सैंडविच बनकर आया हूँ। उससे आप हैं? व्हाट द हेल? अच्छा तो इससे आप बहुत जल्दी चलते हैं, इसलिए मेरे को आज गाड़ी की ज़रूरत नहीं पड़ रही। डिच। तो मैं इनके घर में भी जाके टैक्सी क्या बोलूं। तो चलो भाई से कहाँ चलो? सॉरी लेकिन उधर जाना है तो एक गाड़ी ज़रूरी है। गाड़ी नहीं होगी तो उस गाड़ी से अच्छा है क्या? मेरी सुपर जंप काम कर रही है ना। इससे अच्छा मेरे को तो आज हम हेलीकॉप्टर के पास जाएंगे। और हेलीकॉप्टर कोई पागल हो गया है क्या? अरे हाँ ये खरीद ही ले। पैसे जमीन पे कौन पटकता है? फालतू लोग। पैसे की वैल्यू नहीं पता उन लोग को। कोई डफरी हो। पैसे किधर जाना है? इधर नहीं जाना है यार। पहले हेलीकॉप्टर ढूंढते हैं फिर जाएंगे। हेलीकॉप्टर का है इस साइड है। ये रहा दूसरा आइलैंड। कमेंट में बताना अगली बार जब किसी काम के लिए जाऊँ उधर तो कौन सा कलर लूँ। एक ग्रे होता है एक रेड होता है। और एक है नोज होता है कि नॉस होता है, जो भी नॉस फॉरएवर।
उससे आपको इन्फिनाइट नाइट्रो मिल जाएगा। ये नाइट्रो, ये वाला। इसमें नाइट्रो नहीं है। हाँ फिर भी फास्ट है। चलो वैसे भी मेरे को उड़ानी नहीं है गाड़ी हवा में। वैसे भी गाड़ी हवा में उड़ने वाली तो है नहीं। ओबे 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 टोको पुलिस थी। ओह अरे गाड़ी अटकी हुई है। Shum, I will bust you in the crust. पुलिस मैंने ऊपर नहीं चढ़ा। इधर है चीज बहुत कम की चीज है। पुलिस आ यार, मैं बोर हो गया। अरे भैया पुलिस, तुम्हें योगदान दिया। और यहाँ पर अच्छी अच्छी गाड़ियाँ भी मिल जाती हैं। तो इस साइड से जाना ज़्यादा अच्छा। हुई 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 हुई। और ये क्या चीज बंद है? हिल क्लाइंबिंग करनी पड़ेगी। अरे इधर मैं आ सकता हूँ। ऐसे हेलीकॉप्टर सबसे बेस्ट, मेरी टिप से तो हेलीकॉप्टर सबसे बेस्ट है। उसके लिए कौन सा लेना चाहिए? फायर, फिर फायर फायर ज़्यादा अच्छा। ये इमरजेंसी वाला है, फिर भी अच्छा दिखता है। तो जब तक रात हो जानी चाहिए, जब तक हम वहाँ पहुँचते हैं। ओए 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 ओए, तो ठीक है, जब तक मैं वहाँ जाता हूँ तो जब तक पॉज कर देते हैं। मैं जब तक कास्पिक वो ओए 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 ओए, एक सेकेंड तो इसके कंट्रोल। तो मैंने कंट्रोल सीख ली है, ये उड़ने का है। और ये अरे उड़ा भाई, वो लाल लाल ब्रिज, लाल लाल हेलीकॉप्टर लेने के लिए। अब जब तक उन दो पुलिस को मारूंगा नहीं, स्टार जाएगा नहीं। अच्छा अब समझ में आया, पुलिस ऐसे बैच क्यों, 3 स्टार पुलिस, 5 स्टार नहीं, वो अलग होगा। रियल लाइफ में ऐसे स्टार थोड़ी मिलते हैं। और ऐसे फालतू में किसी का मर्डर भी नहीं करते, वरना तो जेल में जाओ। कौन सा स्टार मिलेगा, सीधा जेल में जाओ। तो चलो इसके ऊपर लैंड करते हैं। अरे पिछली बार भी मैंने हेलीकॉप्टर से लिया था तो इजी हो गया था। अभी ऑफलाइन मैंने ट्राई कर रहा था बिना हेलीकॉप्टर के। भाई क्या कितना मुश्किल था, ये सिर्फ मैं ही जानता हूँ या फिर किसी और ने। और मेरा दोस्त, मैंने पार्ट 2 में बता दिया था, जो भी फिर से बोल रहा हूँ। मेरे दोस्त का भी चैनल है, अथर श्रीवास्तव। उसका नाम है क्रेजी गेमर 5537।
तो उसे भी सब्सक्राइब और लाइक कर देना। आखिर बचपन का बेस्ट फ्रेंड है मेरा। लेकिन ये नहीं मिलता, इधर ट्रैक्टर मिलता है जो ना इतना सही होता है, मतलब स्पीड नहीं रहती उसमें, वो भी नहीं होता नाइट्रो, लेकिन वो है ना फेंस को बर्स्ट करके एकदम आगे जाने का। तो मैं जब उधर नहीं पहुंच ही गया, क्या स्किप करने का क्या फायदा। चल भाई, कहाँ हूँ मैं? तो मैं पहुंच चुका हूँ, ये रही जगह, डेंजर। कुछ पागल ज़ॉम्बीज़ इसके पीछे से आएंगे, तो इसको दबाया, भागो भागो। और टिप बता दूँ, कभी भी उन्हें मत मारना, कभी भी। अबे मैं मर जाऊँ, गया। आई एम डन। उन्हें जब तक ये काउंटडाउन ख़त्म नहीं होता, जब तक मत मारना। अगर मारा तो गए, मतलब वो अटैक तो करते ही रहेंगे, लेकिन एक प्रॉब्लम हो जाएगी, वो स्पॉन करते ही होते ही रहेंगे इन 100 सेकंड्स में। तो आप है ना किसी ऐसी जगह चले जाओ जहाँ पर डोर हो, और ये मैप में आपको रेस्ट चाहिए हो तो ये भी कर सकते हो। क्लोजेस्ट क्या है? क्लोजेस्ट घर में ही चलते हैं, फ्रूट खाएंगे। ईटा डॉक्टर बोल रहा था, ईट एप्पल्स अ डे कीप्स द डॉक्टर वेरी वेरी अवे। क्लवर क्या बोल रहा हूँ यार, आज मेरी इंग्लिश को कुछ हो गया है। तो ठीक है, रेस्ट करते। ज़ॉम्बीज़ आ गए, कोई आ गए। अबे पगले तो अंदर ही आ गए, ये मारेंगे मेरे को। रात हो गई। बहुत बुरी बात, बहुत रेस्ट चाहिए। इसके अंदर नहीं आ पाते, अब यही मेरा एक लास्ट ऑप्शन है। इसके ऊपर ही जंप कर लूँ। अरे अब वो नहीं आ सकते, मज़े आ गए। और ग्रेनेड फेंकेंगे, देख रहे हैं 100 हर सेकंड 5-6 आ जाते हैं। टेटने कैसी आवाज़ थी वो छो मैंने कहा था। इसमें रॉकेट लॉन्चर सबसे काम आता है। लो मरो। ओह शिट, मैं ना कूदूं, मैं ना गिरूं। ओह शिट। ज़ॉम्बीज़ सारे मर गए। दिस इज इम्पॉसिबल मैन। एक ग्रेनेड से सारे मर गए। लगता है सारे एक जगह होंगे, बाकी एक्सप्लोजन तो सेम ही था। मतलब क्या था ये, और इनसे अच्छे खासे पैसे भी मिल गए। यो ड्यूड है ये क्या? अबे यार, ज़ॉम्बी से बच्चा इसने ठोक दिया, मेरा कोई दोस्ती नहीं। अरे हट पगला। तो दिस वॉज प्रीटी मच इट। मेरे को कमेंट में बताइएगा। अरे हाँ, मैं तो भूल ही गया, इधर भी पैसे मिलते हैं, तो ये भी बात पता पड़ गई। This was pretty much it. Thank you for watching. Please subscribe and like
और कमेंट करना कौन सा हेलीकॉप्टर ज़्यादा यूज़ करा करूँ। दोनों सेम ही है। एक येलो भी होता है लेकिन वो सिटी में मिलता है। सो दिस वॉज, कितनी बार बोलूँगा। तो बाय बाय गाइस। अगली वीडियो में क्या करें ये कमेंट में बताना। बाय बाय दोस्तों।